हेलो गाइस, नमस्कार। केएस मेलोड्रन में सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, मेरे पास एक जेब्रॉन इसका कंपनी का होम थिएटर आया रिपेयर के लिए, जो कि ये वाला है जीरोमोनिक्स, जो कि इसका साउंड प्रॉब्लम है। मैं एक बार ऑन करके आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैं इसको पहले ब्लूटूथ मोड में ले आता हूँ, क्योंकि कोई चीज़ गाना प्ले करना पड़ेगा मेरे को। बीटी मोड में ले आया। देखिए दोस्तों, अब मैं इसको गाना चला करके दिखाऊंगा आपको। चलिए दोस्तों, मैंने एनसीएस म्यूजिक चला दिया। देखिए, इसका बेस साउंड आ रहा है। मैं कोई भी स्पीकर एक लगा देता हूँ। देखिए, ठीक है दोस्तों, एक मिनट दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैंने एक स्पीकर लगा दिया। आवाज़ तो आ रहा है दोस्तों। देखिए, इसका वॉल्यूम में हाथ मारना है। देखिए प्रॉब्लम कैसा हो रहा है। देखिए, पर हो रहा है, पर हो रहा है ना। ठीक है ना। चलिए, इसको कैसे ठीक करते हैं जानते हैं। चलिए दोस्तों, इसको कैसे ठीक करते हैं इसके बारे में पहले इसको खोल लेंगे। खोलने के बाद आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले स्क्रूज जितना है सारे के सारे खोल लेंगे। हमने खोल दिया, ठीक है। देखिए, लास्ट स्क्रू है दोस्तों, इसको भी हम खोल लेते हैं यहाँ से। सारे स्क्रू खोल लिए। देखिए दोस्तों, मैंने इसका सारे के सारा ये खोल लिया बोर्ड। यहाँ सबसे पहले इसका वोल्टेज चेक करेंगे, क्यों ऐसा हो रहा है। ठीक है ना दोस्तों। चलिए, इसको पहले करंट देते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों, इसको हमने करंट दे दिया। अब इसको मीटर को सबसे पहले बजर मोड में सेट नहीं सॉरी दोस्तों, सबसे पहले 20 मोड में सेट कर लीजिए। 20 में। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, इसका जितना भी कैपेसिटर है, कैपेसिटर में हम लोग को वोल्टेज चेक करेंगे। देखिए दोस्तों, 17.10 आ रहा है। इधर में भी लगभग सेम वोल्टेज है। चलिए, ये इसका ये आईसी है दोस्तों, ये वाला। देखिए दोस्तों, दिखाते हैं हम आपको। देखिए, ये वाला इसका आईसी है। ये 20-30 आईसी लगा हुआ है दोस्तों, ये वाला। देखिए, ये और ये 3 आईसी लगा है। तीनों में हम लोग वोल्टेज चेक करेंगे। ये कैसे चेक करेंगे ये पहले देख लेते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों, सबसे पहले इसका आईसी यहाँ है। देखिए दोस्तों, ये वाला यहाँ। देखिए, हम पहले चेक करते हैं वो कितना वोल्टेज आ रहा है। देखिए दोस्तों, 16.6 आ रहा है। एक में वोल्टेज एकदम सही आ रहा है। ठीक है, दूसरे में देख लेते हैं दोस्तों। दूसरे में भी वोल्टेज एकदम सही आ रहा है। और तीसरे में हम लोग देख देते हैं दोस्तों। तीसरे में भी वोल्टेज हम लोग को सही आ रहा है, यानी वोल्टेज सही है। और शायद हमको लगता है इसका इनपुट में कहीं प्रॉब्लम है दोस्तों। इसका इनपुट एक बार चेक कर लेते हैं। इसको पहले यहाँ अंदर में इसको लगा देते हैं दोस्तों। एक मिनट दोस्तों, वरना ये खुला रहेगा तो हम लोगों को काम करने के लिए दिक्कत हो करेगा। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले इसको यहाँ लगा देते हैं। एक स्क्रू लगा देते हैं इसमें। ठीक है, मेरे को जो लगता है इसका इनपुट में कहीं प्रॉब्लम है दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसका ये इनपुट यहीं पर है। देखिए, ये वाला जो लगा पैनल लगा हुआ है, जो कि इसका की लगा हुआ है इसी में। चलिए दोस्तों, इसके एक बार खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने खोल दिया इसका बोल्ट का वायर। इसका ये वॉल्यूम है। चलिए, इसको भी खोल लेते हैं वॉल्यूम को एक बार। सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, इसको यहाँ से खोल लेंगे। स्क्रू खोल दिए। ठीक है दोस्तों, पहले इसका सारे स्क्रू खोल देंगे यहाँ से। एक मिनट दोस्तों, और एक
यहाँ से सॉरी को सारा स्क्रू खोल देंगे। देखिए दोस्तों, इसको खोल देते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने सारा स्क्रू इसका खोल लिया यहाँ से। इसको यहाँ से खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने इसका फिजिकल डैमेज कहीं पर कुछ भी नहीं दिखते हैं हम। ठीक है, एक काम करते हैं दोस्तों, शायद मेरे को ये वॉल्यूम प्रॉब्लम लग रहा है दोस्तों। देखिए ये कर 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 आवाज़ हो रहा है, ये सही नहीं है दोस्तों। सबसे पहले ये वॉल्यूम यहाँ से निकालेंगे, इसका जगह नया वॉल्यूम डालेंगे। ठीक है, और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। सबसे पहले डालने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले हम लोगों को यहाँ से करंट ऑफ करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए दोस्तों, मैंने करंट ऑफ करके इसको निकाल देता हूँ यहाँ से। निकाल दिया। चलिए दोस्तों, इसका वॉल्यूम निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, सबसे पहले देखिए दोस्तों, हमको इसका शोल्डर हटाना पड़ेगा यहाँ से, जितना भी शोल्डर है। थोड़ा सा यहाँ से थोड़ा शोल्डर लगा करके हटा लीजिएगा दोस्तों, अपने आप हट जाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए मैंने देखिए दोस्तों, मैं इसका वॉल्यूम निकाल के उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ठीक है, देखिए दोस्तों, मैंने इसका वॉल्यूम निकाल दिया। ये कौन सा लगा हुआ है ये देख लेते हैं। ये लगा हुआ है B10 के। ठीक है दोस्तों, शायद ऐसा वाला मेरा पास है नहीं दोस्तों, मैं ये वाला लगाऊंगा। ये भी B10 के है दोस्तों। ठीक है, क्या करेंगे दोस्तों, इसको इस जगह में बैठाने के लिए ये थोड़ा बड़ा है, ये थोड़ा छोटा है। देखिए दोस्तों, एकदम हाइट में भी बड़ा है और साइज़ में भी बड़ा है। लेकिन क्या करेंगे दोस्तों, हम एक जुगाड़ करेंगे इसी को चलाने के लिए। सबसे पहले क्या करेंगे ना दोस्तों, इसके अंदर में वायर लगा लेंगे। ठीक है, वायर लगाने के बाद इसमें इसको पहले कस देंगे। ठीक है, ऐसे कस देंगे। कसने के बाद इसको फिर से लगाएंगे। कैसे लगाएंगे ये पहले देखते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, देखिए ये ऐसे ही लगा था ना, ऐसे ही लगा था। ये देखिए ऐसे ही लगा था। देखिए ऐसे लगा था। इसको ये वाला इसका ग्राउंड है। ठीक है दोस्तों, ये ग्राउंड दोनों को एक साथ मिला देंगे। हमको वायर लगाना पड़े तो एक ही वायर लगाना पड़े। ठीक है, एक मिला दिया। हम लोग को टोटल 5 वायर लगाना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए पहले 5 वायर लगा देते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों, मैंने इसके लिए 5 वायर लगा के वॉल्यूम में लगा दिया। देखिए ये 2 इनपुट का, ठीक है, और ये 2 आउट और इन, 2 लेफ़्ट राइट का, एक लेफ़्ट का एक राइट का। और ये है इसका ग्राउंड, जो कि एक वायर लगाया है दोस्तों, क्योंकि इधर में भी देखिए दोनों, देखिए ये देखिए 1 2 3 4। ठीक है, यानी हम लोग का 1 2 3 4, और इधर में जो 2 दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये एक ही है ग्राउंड का। ठीक है, इसका प्रिंट इसी के साथ जुड़ा हुआ है, यानी हम एक वायर लगा दिया। चलिए दोस्तों, इसको कैसे लगाते हैं पहले देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये ऐसे ही बैठा था, ऐसे ही क्या करेंगे दोस्तों, नीचे का जो है ये ऐसे यहाँ दे देंगे, दे दिया। ठीक है, यहाँ से इसका सोल्डिंग कर देंगे। ठीक है, इसको यहाँ से सोल्डिंग कर देंगे। चलिए दोस्तों, पहले सोल्डिंग करते हैं। ठीक है दोस्तों, कैसे हम करते हैं वैसे ही पूरा हम एक दिखा रहे हैं वीडियो में। आपके पास कभी भी ऐसा सिचुएशन आए, आप ऐसे इस तरीके से लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैंने ये एक पर लगा दिया। फिर दूसरे का वायर इसका जो है ऊपर की तरफ है, क्या करेंगे, इसका ऊपर की तरफ लगा देंगे। कहाँ, ये वाला में दिखाइए, ये वाला में होल में, देखिए ये वाला में। ठीक है दोस्तों, इसमें यहाँ लगा देंगे। चलिए दोस्तों, पहले लगा देते हैं 1 मिनट। पहले ये वायर को थोड़ा साइज कर लेते हैं दोस्तों, वरना दिक्कत कर रही है दोस्तों। इसको यहाँ लगा देंगे ऐसे। ठीक है, 2 वायर हम लोग को लग गया, यानी
जो वॉल्यूम जैसे निकाले था वैसे ही हम वायर लगा दिया, लगा करके वैसे ही फिटिंग कर दे रहे हैं। ठीक है ना दोस्तों। ये देखिए, एक मिनट दोस्तों, थोड़ा दिक्कत कर रहा है, कोई बात नहीं, हो जाएगा। देखिए लगा दिया, ये आ गया अंदर इधर। चलिए इसको भी सोल्डिंग कर देते हैं। ठीक है, एक मिनट, इसको भी सोल्डिंग कर दिए। ठीक है, चलिए ठीक है, इसको भी सोल्डिंग कर दिए हम। ठीक है, हमने जिसे ऐसे बैठा था नीचे का वायर नीचे दे दिया, ऊपर का ऊपर दे दिया। फिर से क्या करेंगे, देखिए ये नीचे का वायर है, ये ऐसे ही जाएगा, नीचे में चला जाएगा ऐसे। ये देखिए, ये चला गया, ये इधर में चला गया, देखिए। ठीक है, घुमा देते हैं, कहाँ गया, यहाँ आया है। इसको भी सोल्डिंग कर देते हैं दोस्तों। ठीक है, इसको भी सोल्डिंग कर दिए। उसके बाद इसका ऊपर का वायर ये है, इसका ऊपर के होल में चला जाएगा दोस्तों। ये देखिए, इसके ऊपर के होल में चला गया। ठीक है, ये देखिए चला गया, ये आ गया निकल के। इसको भी सोल्डिंग कर देते हैं दोस्तों। और चारों वायर हम लोग को लग गया। ठीक है दोस्तों, हम लोग को बच गया एक ग्राउंड वायर। ग्राउंड कौन सा लिए थे, ये वाला। इसी को भी हम लोग क्या करेंगे, कोई भी एक होल में दे देंगे। ग्राउंड इसका कोई भी होल में दीजिए, ग्राउंड एक ही है इसका। ठीक है, क्योंकि ग्राउंड एक होता है। ठीक है, ये ग्राउंड में दे दिए। ठीक है दोस्तों, चलिए ग्राउंड में दे दिए। चलिए ग्राउंड में दे दिए। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसका जितना भी एक्स्ट्रा वायर है काट लेंगे यहाँ से। ठीक है दोस्तों, देखिए हम काट के साफ़ कर देते हैं। ठीक है, साफ़ हो गया। अब इसको क्या करेंगे दोस्तों, इसके अंदर में फिटिंग करेंगे। वो कैसे करेंगे हम दिखाते हैं आपको, एक मिनट। देखिए दोस्तों, यहाँ लगा दिया इसको। ये देखिए वायर ला के यहाँ लगा दिया, ये बड़ा हो गया, इसके इधर अंदर आ गया। अब इसका स्क्रू दे करके टाइट मार देंगे। ठीक है, एक मिनट दोस्तों, इसका स्क्रू दे देते हैं। देखिए दोस्तों, इसका स्क्रू लगा कर इसको टाइट दे देंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, एक मिनट दोस्तों, इसको करंट बंद। दोस्तों अब क्या करेंगे, इसको इसके अंदर में फिटिंग कर देंगे दोस्तों। इसका वायर को थोड़ा साइज करके लगा दीजिएगा। वायर थोड़ा मेरा बड़ा हो गया, नहीं तो और अच्छा से फिटिंग हो जाता है दोस्तों। ये कोई बात नहीं, बड़ा हुआ तो हुआ, कोई बात नहीं दोस्तों। देखिए ये अच्छा से फिटिंग हो गया है। ठीक है ना दोस्तों। अब इसका स्क्रू जितना था इसको दे देंगे इधर से, ये इधर उधर और भागेगा नहीं दोस्तों। ठीक है, एक मिनट दोस्तों, एक मिनट दोस्तों, इसका स्क्रू सारे के सारे लगा देंगे। स्क्रू लगा देने से क्या होगा, ये एकदम मजबूती से रह जाएगा। ठीक है ना दोस्तों। ठीक है, देखिए दोस्तों, इसके सारे के सारे स्क्रू हम लगा देंगे एक बार में। एक मिनट दोस्तों, लगा कर दिखाते हैं आपको। देखिए दोस्तों, मैंने सारे के सारे स्क्रू लगा दिया। देखिए दोस्तों, ये वाला नॉब तो, ये जो नॉब है ना, ये जो नॉब है ये तो लगेगा नहीं इसमें। क्या करना पड़ेगा, देखिए ऐसा वाला एक प्लास्टिक का अडाप्टर आता है। ठीक है, इसी को पहले इसी में लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, इसी को लगा देंगे, इसके बाद इसको इसके अंदर फिटिंग कर देंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों, एक मिनट दोस्तों, अब इसका अंदर में ये आराम से आ जाएगा। एक गलती हो गई हमसे दोस्तों, ये वाला इसका ये लगाया नहीं हमने। ठीक है, पहले इसको खोलना पड़ेगा फिर से। ठीक है दोस्तों, इसका की लगा दिया। अब इसका अडाप्टर लगा देंगे यहाँ से। ठीक है, एक मिनट दोस्तों, देख के लगाना पड़ता है, थोड़ा लगा दिए। अब इसको इसके अंदर में लगा देंगे। देखिए दोस्तों, पूरा एकदम ओके हो गया। अब इसको हम चला कर दिखाएंगे दोस्तों। ये ऐसे फिटिंग नहीं हुआ, फिर ग्लू लगा के
देखिए दोस्तों, ग्लू लगा कर फिटिंग करना पड़ेगा, नहीं तो बेस जब चलेगा ना ये निकल जाएगा। आपको चला कर आप दिखा देते हैं, उसके बाद हम ग्लू लगा कर इसको रेडी कर देंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों हमने लगा दिया। अब इसको करंट देते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, अब इसको हम लोग ब्लूटूथ मोड में सेट कर दिए। ठीक है दोस्तों, गाना चलाते हैं। चलिए दोस्तों, पहले फर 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 करके आवाज़ हो रहा था, अभी कोई आवाज़ नहीं होगा। देखिएगा दोस्तों, मैंने स्पीकर लगाने दीजिए मेरे को। देखिए दोस्तों, मैंने एक स्पीकर लगा दिया, कोई फर फर आवाज़ नहीं है दोस्तों। देखिए साउंड एकदम स्मूथ खुल रहा है, हो रहा है, बेस भी खुल रहा है, हो रहा है। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद। मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करना और लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके बताना दोस्तों वीडियो कैसे लगा। जय हिंद, जय भारत।